हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं दो स्मार्ट वॉच। जी हाँ, उनमें से पहली अल्ट्रा, दूसरी है विम्स। गाइस, ये है अल्ट्रा स्मार्ट वॉच और इसके अंदर आता है एक बेल्ट। गाइस, ये है एक उसकी मेन वॉच जो अभी चार्ज नहीं है, आपको बाद में दिखाऊंगा इस चार्ज करके। अब गाइस, बारी है अपनी विम्स 7+1 की। और गाइस, इसके साथ आते हैं 7 बेल्ट्स और एक चार्जर। ऐसी देखिए, ये 7 बेल्ट्स है, इसमें चैन वाला भी है। और गाइस, इसका एक चार्जर है और ये है अपनी मेन वॉच। अगर गाइस आपको ये वॉच पसंद आई तो सब्सक्राइब करके बताओ।